हाँ, हम सरकार चला रहे हैं। सरकार के चलने में आने वाली सभी प्रकार की कठिनाइयों में जनता के साथ है। जो गलती करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई करने में हमारी सरकार सक्षम है और उम्मीद कर रहे हैं कि जिस प्रकार से हमारे अपने कामों के आधार पर सरकार की व्यवस्थाओं की एक साख बनती है, यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में लगातार हम उस काम की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। इसलिए आज मैं फिर एक निवेश के नए गंतव्य की ओर मुंबई यात्रा पर जा रहा हूँ। हमारे राज्य के अंदर निवेश बढ़े, राज्य के अंदर सुव्यवस्था स्थापित हो, युवाओं को रोजगार मिले। हर एक वर्ग के लिए जीवन में जब रोजगार आता है तो गरीब, महिला, युवा, किसान सबके जीवन में बदलाव आता है। हम अपने राज्य के अंदर वित्तीय व्यवस्थाओं को कांग्रेस देखे ना 2002-03 तक क्यों लंबा समय कांग्रेस का गया और हमारी अर्थव्यवस्था चौपट हो गई। आज हमारी अर्थव्यवस्था भी उस रूप में है जिस कारण से मध्य प्रदेश के अंदर लगातार हम अपने विकास के सभी कामों को कर पा रहे हैं। में जहरीली दवाई के आधार पर जो बच्चों की दुखद मृत्यु हुई या वो बीमार हुए, इसके खिलाफ हमने तुरंत एसआईटी का गठन किया था और आज मुझे जानकारी दी गई कि हमारी पुलिस ने न केवल तमिलनाडु के अंदर उस दवा निर्माता को पकड़ा है, दबोचा है। ये बात वो बताती है जिसके कारण से हमारी सरकार इन कामों के कारण जानी जाती है जो दक्षता के आधार पे होते हैं। दोषी कोई भी हो, हमारी सरकार उसको छोड़ेगी नहीं। जहाँ से मिलेगा वहाँ से पकड़ के लाएंगे, उसके खिलाफ कठोर कार्रवाई करेंगे। ये हमारी सरकार का हमारी अपनी साख भी है और यशस्वी प्रधानमंत्री के आशीर्वाद से ऐसे किसी गलत काम को हम बर्दाश्त करने वाले नहीं हैं। और ख़ासकर बच्चों के लिए तो हमारे लिए मन में संवेदना भी है। कोई भी अव्यवस्था या कोई व्यवस्था में कहीं कमी पाई जाएगी, हमारी सरकार इसी प्रकार से कठोर कार्रवाई करेगी। मैं एसआईटी के गठन के समय भी मैंने बोला था और आज मैं पुनः इस बात को दोहरा रहा हूँ कि दोषी कोई भी हो, हम उसको छोड़ने वाले नहीं।